हेलो स्टूडेंट्स, माई सेल्फ राकेश मिश्रा। नाउ इट्स टाइम टू बिगिन द रिवीजन ऑफ लाइफ प्रोसेसेस क्लास 10th। यू आर वेल इंटरेस्टेड विद द चैप्टर लाइफ प्रोसेसेस बिकॉज दिस चैप्टर वाज नॉट टॉट बाय मी, येट आई एम ऑलवेज विथ यू एंड आई एम ऑलवेज ट्राई टू रिजॉल्व ऑल द प्रॉब्लम दैट मे आस्क प्रोबेबली इन द एग्जामिनेशन। ड्यू टू कोरोना पेंडेमिक्स एज यू ऑल नो, द लेसन ऑफ कंट्रोल कोऑर्डिनेशन and the portion of evolution is no more from the chapter. That's why the chapter got reduced and our lesson got finished within very short time of period. Yet I have a long time to revise each and every portion thoroughly, and many time I am trying to repeat the each and every topic from each and every lesson thoroughly. So you need to focus, and you have also a chance to revise each and every questions many time to understand the concepts regarding that. I hope from the chapter heredity and evolution you have no any doubt and you have no any still problem. Each and every doubt and problems through the 1 marks, 2 marks, concept basis, MCQs, fill in the blanks, match the following, and every way that I have possible to revise the each and every portion, I do so. So don't worry, each question and the each chapter, the remain chapter is important for you in that series. Here you have the concept, you have the lesson of life processes that you all know, in which you have learned the photosynthesis, respiration, nutrition, digestion, excretion, and the circulation of the human being. In this way the lesson is very important as the important of heredity and evolution portion. First of all, I will begin the MCQs portion type of revision. Later, from the other different portion, I will revise you the 1 marks, 2 marks, 3 marks, and long answer type question, 5 marks question. This is part one videos of top selected MCQs. The top selected means question that was asked in the previous year examination, and each and every question is important as they may ask as the 1 marks or 2 marks. So don't worry, if you have any doubt or problems, you can frequently ask me without any hesitation with this chapter. So the chapter I think has a lot of problems, but you are free to ask me in the live classes as well as in the YouTube link and YouTube comment box. I think you do have no problems. Yet if the problems, then you are free to ask me through the live session or through the comment box. I am always with you. So here, let back over the MCQs first and revise them thoroughly, and series by series I will bring you the other portion, other part of this series, and later I will try to finish before 15, because after 15th of October it may possible to opening of your school. So without delay timing, let back over the question number 1. This is part 1 video of top selected question from the live process matter of class 10th. So without delay timing, let back over the question and revise them thoroughly. Now back to question number 1. Here the question number 1 is, which of the following are energy foods? Which of the following are energy foods? What is energy foods? The foods that after breakdown during the respiration gives energy called energy foods. So here the option 1 is carbohydrates and fats, option 2 is proteins and mineral salts, option 3 is vitamins and minerals, and option 4 is water and ruggage. Here the option A is correct. Carbohydrates and fats are energy giving food items, in which carbohydrates by means of glucose gives immediate energy, while fats gives the energy after some time. It means it take longer time to break. First of all, it get broken down into emulsified fat, later than the fatty acid and glycerol. So the process of fat digestion is very
longer to compare than the carbohydrate which easily get digested. And among the carbohydrate and fat, both are energy giving. So the option A is right answer for this question. Carbohydrate and fats. इस क्वेश्चन को आप लिखेंगे कॉपी में और आंसर सिर्फ कार्बोहाइड्रेट फैट्स लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, इन विच ऑफ द क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, इन विच ऑफ न्यूट्रिशन एन ऑर्गेनिजम्स डेराइव इट्स फूड्स फ्रॉम बॉडी ऑफ अनदर लिविंग बींग विदाउट किलिंग इट। कह रहा है कि इसमें से जो ऑप्शन दिए हैं 1, 2, 3, 4 कोई भी, ठीक है, इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें फूड जो है ऑर्गेनिजम्स डिराइव करता है दूसरे लिविंग बींग से लेकिन उसको किल नहीं करता। क्या दिखा है, विदाउट किलिंग इट। ऑप्शन ए क्या है, सेप्रोफाइट। ऑप्शन बी क्या है, पैरासाइट्स। ऑप्शन सी क्या है, होलोजोइक। ऑप्शन डी क्या है, ऑटोट्रॉपिक। लिसन, सेप्रोफाइट्स क्या होते हैं, ऑल दोज ऑर्गेनिजम्स दैट ग्रो ओवर द डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर, डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर लाइक फंगी। सो द ऑर्गेनिजम्स लाइक फंगी ग्रो ओवर द डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर, ये सड़ रहे हैं या गलते हुए सड़ते हुए किसी दूसरे ऑर्गेनिक मैटर पे ग्रो करेंगे तो ये तो हो नहीं सकते क्योंकि ऑलरेडी किल्ड एनिमल्स पे ही, ऑलरेडी डेड डिकम्पोज ऑर्गेनिक मैटर पे ही ये ग्रो करते हैं, ठीक है। पैरासाइट्स एग्जाम्पल, पैरासाइट्स हमेशा अपना फूड आइटम दूसरे किसी एनिमल से, दूसरे किसी प्लांट से ही ग्रो करता है यानी ऑप्टेंड करता है, ठीक है। सो पैरासाइट्स किल नहीं करता है, चाहे कोई भी पैरासाइट्स हो किल नहीं करना चाहता है क्योंकि वो अपने होस्ट के लिए स्पेसिफिक होता है। सपोज दैट ये पैरासाइट्स है जिससे जिस किसी फूड आइटम, जिस किसी ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड होगा उसको होस्ट बोलेंगे। जैसे मॉस्कीटो के लिए आप होस्ट हैं, ठीक है, लीच के लिए आप होस्ट हैं और एस्केरिस के लिए आपका बॉडी होस्ट है, मतलब आप खुद होस्ट है, ठीक है। तो होस्ट क्या होता है, जिस किसी ऑर्गेनिजम्स पे पैरासाइट रहते हैं तो होस्ट को किल कर देगा तो खाएगा क्या, इसलिए वो किल नहीं करता है, ठीक है। सो पैरासाइट इसका आंसर सही होगा। होलोजोइक और ऑटोट्रॉपिक, ये दोनों अलग अलग न्यूट्रिशन है। होलोजोइक ये कार्निवर्स हर्बीवर्स ये सॉलिड फूड आइटम्स को फीड करते हैं और होल टोटली प्लांट्स को फीड करते रहते हैं, टोटली एनिमल्स को खा सकते हैं। ये कार्निवर्स भी हो सकते हैं, हर्बीवर्स भी हो सकते हैं, ऑमनीवर्स भी हो सकते हैं। ऑटोट्रॉपिक क्या होते हैं, ये ग्रीन प्लांट्स होते हैं, ठीक है, और ये अपना फूड आइटम खुद बनाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए, क्वेश्चन नंबर टू के लिए ऑप्शन हो जाएगा बी, ठीक है। चलो आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है थर्ड, द मोड ऑफ न्यूट्रिशन फाउंड इन फंगी इज, ऊपर मैंने बताया था क्या, सेप्रोफाइट, ठीक है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन फंगी में क्या होता है, सेप्रोफाइट होता है, ठीक है, ये आप नोट कर लीजिए। एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल नोट कर लीजिए, एगेरिकस, एगेरिकस यानी मशरूम जिसको बोलते हैं, मशरूम क्या है, फंगी। क्वेश्चन नंबर फोर पे आ गए, रूट्स ऑफ द प्लांट्स एब्जॉर्ब वाटर फ्रॉम सॉइल थ्रू द प्रोसेस ऑफ, कह रहा है कि रूट जो है प्लांट्स का जो रूट होता है वो सॉइल से वाटर एब्जॉर्ब करता है, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग नॉर्मल ऑस्मोसिस, ठीक है। उस प्रोसेस को क्या बुलाता है, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, ऑस्मोसिस। देखो अभी बहुत सारे स्टूडेंट को डाउट होगा कि डिफ्यूजन कहीं ना हो जाए, ठीक है, तो यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ कि डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस में क्या डिफरेंट है, ठीक है। देखो दो ऑप्शन नीचे और दो ऑप्शन ऊपर है, ठीक है, ये दो ऑप्शन ऊपर डिफ्यूजन ट्रांसपिरेशन है और नीचे क्या है, ऑस्मोसिस और नन ऑफ दीज है। अभी मैं बता रहा हूँ डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस में डिफरेंट। देखो मान लो वाटर मॉलिक्यूल्स है, ठीक है, अपने हाई कंसंट्रेशन से और लो कंसंट्रेशन में मूव कर रहा है, यहाँ पे लो कंसंट्रेशन है, यहाँ वाटर का कंसंट्रेशन हाई है, मतलब वाटर के मॉलिक्यूल ज़्यादा है। किसी भी वाटर मॉलिक्यूल्स के या किसी भी दूसरे सबस्टेंस की एक टेंडेंसी होती है कि वो हमेशा अपने से हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करता है, यानी कि जिधर उसका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, जिधर वाटर मॉलिक्यूल्स या बाकी सबस्टेंस ज़्यादा होंगे उधर से वो अपने लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव कर रहा है। जैसे आपके घर में परफ्यूम होगा, फॉग होगा, तो आप जैसे ही दबाते हैं वहाँ से स्प्रे निकलता है। रीज़न क्या कि अंदर परफ्यूम या फॉग का परसेंटेज ज़्यादा है, कंसंट्रेशन ज़्यादा, बाहर कम है, तो ये बाहर निकलने की टेंडेंसी है। लेकिन धीरे धीरे जब परफ्यूम खत्म हो जाता है इसका मतलब अंदर कंसंट्रेशन कम हो जाता है तो ये नहीं निकलता है। सिमिलरली वाटर की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कि वाटर हमेशा
हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में मूव करता है। तो नॉर्मली अगर वाटर हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में मूव करेगा तो उसको बोलेंगे डिफ्यूजन। क्या बोलेंगे? डिफ्यूजन। लेकिन अगर वाटर या कोई भी मॉलिक्यूल्स, यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स की मैं बात करूँ, ठीक है, अगर वाटर प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करके मूव कर रहा हो, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करके अपने हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव कर रहा हो, तो उसको बोलते हैं ऑस्मोसिस। क्या बोलते हैं? ऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस क्या है? फिनोमिनन ऑफ मूवमेंट्स ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स फ्रॉम इट्स हाई कंसंट्रेशन टू लो कंसंट्रेशन थ्रू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। ठीक है, तो यहाँ पे रूट से क्या होता है कि ये रूट का, ये रूट है, ठीक है, और ये रूट का क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये रूट का प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब इसको थोड़ा सा मैग्नीफाई करोगे तो तुमको क्या मिलेगा, इसमें सेल्स मिलेंगे, रूट में तमाम सेल मिलेंगे, और उस सेल के बाहर बाहर आपको क्या मिलेंगे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन मिलेगा। ठीक है, और इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन दिख रहा है, कोई भी मॉलिक्यूल्स अगर अंदर इंटर कर रहा है तो बिना प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस किए नहीं मूव करेगा। सपोज दैट ये सब वाटर मॉलिक्यूल्स है, ठीक है, ये अगर मूव करेंगे तो पहले प्लाज्मा मेम्ब्रेन को मूव करना पड़ेगा, क्योंकि अंदर वाटर का कंसंट्रेशन कम है और बाहर वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, तो वाटर बाहर से अंदर मूव करेगा, क्योंकि अंदर उसकी रिक्वायरमेंट बनी हुई, इसलिए डे रेगुलर कंज्यूम हो रहा है, इसलिए अंदर कंसंट्रेशन उसका कम होता जा रहा है, तो वाटर बाहर से H2O बाहर से अंदर मूव करेगा, तो इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करना पड़ेगा, तो यहाँ पे ऑस्मोसिस हो जाएगा, यानी कि एंड ऑस्मोसिस। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ का ऑप्शन हो जाएगा सी। ठीक है, यानी कि ये कौन सा ऑप्शन है, सी, ऑस्मोसिस। ठीक, इसको आप दिमाग में बैठा लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस इन सेल्स ऑफ अ लीफ इज क्लोरोप्लास्ट, माइटोकांड्रिया, साइटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म। ये तो छोटा बच्चा भी बता देगा, क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, इसको दिमाग में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन अमीबा द फूड इज डाइजेस्टेड इन, अमीबा में फूड डाइजेशन कहाँ होता है, फूड वैक्यूल, माइटोकांड्रिया, स्यूडोपोडिया एंड क्लोरोप्लास्ट। देखो, अमीबा हो या कोई भी एनिमल सेल हो, ठीक है, फूड जब इसमें इंजेस्ट होता है तो वो पहुंचता है सेल के अंदर और वो बनाता है एक इम्पॉर्टेंट वैक्यूल, जिसको बोलते हैं फूड वैक्यूल। क्या बोलते हैं? फूड वैक्यूल। इसमें फूड जो है स्टोर भी होता है, फूड वैक्यूल में स्टोर भी होता है फूड, और उसी में डाइजेस्ट भी होगा, उसी में डाइजेस्ट भी होगा। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, ए हो जाएगा, फूड वैक्यूल। ठीक, सेवन, सेवन क्या है, विच ऑफ द फॉलोइंग इवेंट्स ऑफ इन द माउथ कैविटी विल बी अफेक्टेड इफ सलाइवरी एमाइलेज इज लैकिंग इन सलाइवा। कह रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग इवेंट्स इन माउथ कैविटी विल बी अफेक्टेड इफ द सलाइवरी एमाइलेज इज, सलाइवरी एमाइलेज इज लैकिंग ऑफ सलाइवा। कह रहा है कि सलाइवरी एमाइलेज में सलाइवा ना हो, ठीक है, लैकिंग इन सलाइवा, यानी कि सलाइवा में सलाइवरी एमाइलेज ना हो, सलाइवा निकले बट उसमें क्या ना हो, सेलाइवरी एमाइलेज ना हो, तो पूछ रहा है कि कौन सा इसमें अफेक्ट होगा। अब क्या क्या अफेक्ट होगा, ऑप्शन क्या दिया है, स्टार्च ब्रेकिंग डाउन इनटू सुगर, प्रोटीन ब्रेकिंग डाउन इनटू अमीनो एसिड्स, एब्जॉर्प्शन ऑफ विटामिन, फैट ब्रेकिंग डाउन इनटू फैटी एसिड। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, स्टार्च ब्रेकिंग डाउन इनटू सुगर। ठीक है, एक्चुअल हमारे बॉडी में क्या होता है, माउथ में स्टार्च, ध्यान से सुनेंगे सब लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार्च पे एक्शन करता है एमाइलेज। ये एमाइलेज कहाँ पहले से निकलता है, ये एमाइलेज सबसे पहले सलाइवा से निकलता है, सलाइवा से। ठीक है, तो स्टार्च पे एक्शन करेगा सलाइवा, और सलाइवा में अवेलेबल रहेगा एमाइलेज, तो स्टार्च कुछ समय के बाद किस में कन्वर्ट हो जाएगा, माल्टोज में। माल्टोज क्या है, एक सिंपल शुगर है, माल्टोज क्या है, एक सिंपल शुगर है। ठीक है, ये भी कॉम्प्लेक्स है लेकिन ये पॉलीमर है, और इसका टेस्ट जो होता है स्वीट होता है, इसी वजह से आप चपाती चबाते हो मुंह में, राइस ही लेकर के चबाओ तो कुछ समय तक आपका सलाइवा उसको कन्वर्ट कर देगा किसमें, माल्टोज में। ठीक है, आप ही के बॉडी का सलाइवा, आप ही के माउथ का सलाइवा, और उसमें अवेलेबल सलाइवरी एमाइलेज क्या करता है, इसी स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट कर देता है। इसलिए आप एक छोटा सा राइस पार्टिकल्स या ऐसे ही रोटी को जैसे चबाएंगे कुछ देर तक, तो वो स्वीट लगने लगता है, मीठा लगने लगता है। ठीक है,
इसका रीजन क्या है, स्टार्च जो है वो शुगर में ब्रेक हो जाता है। तो ये स्टार्च कब तक ब्रेक होगा, जब तक आपके बॉडी से एमाइलेज निकलता रहेगा। सोर्स ऑफ एमाइलेज हमारे बॉडी में सेलाइवा भी है और साथ में पैंक्रियाज भी है, इस चीज़ को आप दिमाग में रखेंगे। पैंक्रियाज से भी पैंक्रियाटिक एमाइलेज और सेलाइवा से सेलाइवरी एमाइलेज, ठीक है। पैंक्रियाज से भी एमाइलेज निकलता है और सेलाइवा से भी एमाइलेज निकलता है, इस चीज़ को आपको दिमाग रखना है और नोटिफाई कर लेना है, ठीक है। पैंक्रियाज से भी एमाइलेज निकलता है और सेलाइवा से एमाइलेज निकलता है। बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सेलाइवा जब डाइजेस्ट कर देता है तो पैंक्रियाज क्या करता है। लिसन, हम इतना जल्दी चपाती को नहीं खा पाते, इतना जल्दी जल्दी खाते, इतना देर तक मुंह में नहीं रख पाते कि वो माउथ में ही डाइजेस्ट हो जाए। इसलिए अभी एक्शन किया नहीं रहता है एमाइलेज माउथ में, हम तो उसको निगल लेते हैं और उसको पहुँचा देते हैं स्टमक में। स्टमक में जो एसिड निकलता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये चपाती में अवेलेबल सेलाइवरी एमाइलेज जो मुंह से चिपक के आया है इसको डीनेचर्ड कर देता है, यानी कि उसको इनएक्टिव कर देता है। इसलिए चपाती में अवेलेबल स्टार्च जो है एज यूजुअल बना रहता है, उसका डाइजेशन नहीं हो पाता। फिर नेक्स्ट जो है आगे इंटेस्टाइन में जाता है तो पैंक्रियाज से निकलने वाला एमाइलेज फिर से उस पर काम करता है और अच्छे से काम कर पाता है, ठीक है, क्योंकि बहुत देर तक फूड इंटेस्टाइन में ही रहता है। तो ये इसका 7 का ऑप्शन हो जाएगा ए, ठीक है। 7 का जो ऑप्शन हो जाएगा वो ए हो जाएगा, स्टार्च ब्रेक डाउन इनटू शुगर्स, ठीक है। अब आगे का क्वेश्चन क्या है, आगे का है विच ऑफ द एलिमेंट्री कैनाल एब्जॉर्ब द डाइजेस्टेड फूड। कह रहा है कि कौन सा एलिमेंट्री कैनाल का कौन सा पार्ट डाइजेस्टेड, यानी कि फूड डाइजेस्ट को एब्जॉर्ब करता है। स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, लीवर। लिसन, सब लोग अच्छे से सुनेंगे। जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है, लिसन, लार्ज इंटेस्टाइन होता है और स्मॉल इंटेस्टाइन, लिसन, सब लोग ध्यान सुनेंगे। स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन यही पार्टिसिपेट करते हैं फूड को एब्जॉर्प्शन में, लेकिन लार्ज इंटेस्टाइन में फूड का एब्जॉर्प्शन नहीं होता, बल्कि इसमें वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है, वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है। अब बहुत कम अमाउंट में मेडिसिन, टॉक्सिक सबस्टेंसेस, ये सब एब्जॉर्ब हो सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फूड एब्जॉर्प्शन होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। ये नोट कर लेंगे आप लोग, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द फूड एब्जॉर्प्शन मच। सो कभी भी अगर डाइजेस्टेड फूड की एब्जॉर्प्शन की बात आएगी तो आप आँख बंद करके स्मॉल इंटेस्टाइन लिख देंगे, वाटर के एब्जॉर्प्शन की बात आएगी तो लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है। स्टमक में कोई एब्जॉर्प्शन नहीं, लीवर में कोई एब्जॉर्प्शन नहीं, ठीक है। सो स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, फूड एब्जॉर्प्शन। क्वेश्चन नंबर 9 पे आ जा रहे हैं, द कॉन्ट्रैक्शन एंड एक्सपेंशन मूवमेंट्स ऑफ वॉल ऑफ फूड पाइप इज कॉल्ड, तो उसको बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स। देखो जो फूड पाइप होता है, फूड पाइप कहाँ होता है, जस्ट आफ्टर द फेरिंग्स। सपोज दैट ये कोई बॉडी है, ठीक है, ये कोई माउथ है, माउथ को मैं बना दे रहा हूँ, ध्यान से देखेंगे। ठीक है, ये माउथ है, यहाँ से फूड आइटम्स जब आता है तो ये आगे चल के क्या बनाता है, ईसोफेगस। ये ईसोफेगस है, इसके बाद ये बना लेता है स्टमक, और यहाँ से सी शेप ड्यूडिनम से मोड़ करके इंटेस्टाइन बनाता है। ये सब फेमिलियर हो, जानते होगे। ये वाला जो पोर्शन है, बता दे रहा हूँ, ये वाला जो पोर्शन है ये है हमारा फेरिंग्स, ठीक है, और यहीं से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चीज़ें चली जाती है, यानी कि ये पूरा पूरा ये हमारा एक तरह से कहा जाए कि जंक्शन है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट एंड डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का, एंड दिस पोर्शन इज नोन एज ईसोफेगस। ईसोफेगस एंड दिस इज आल्सो नोन एज फूड पाइप। फूड पाइप एंड फूड मूव्स थ्रू द ईसोफेगस एज द पेरिस्टेलिसिस मूवमेंट्स, यानी कि फूड कैसे मूव करता है, ईसोफेगस है तो फूड ऐसे जिग जैग मूवमेंट से मूव करता है, ठीक है। सपोज दैट मैं यहाँ पे अंदर फूड आइटम बना दे रहा हूँ, ऐसे ग्रीन ग्रीन कलर से दिखा दे रहा हूँ, ये फूड आइटम्स है, तो ये जिग जैग मूवमेंट्स के थ्रू ये स्टमक में आता है, ठीक है। क्या होता है, जिग जैग, कभी ऐसे तो कभी ऐसे, ठीक है, तो ये जिग जैग मूवमेंट्स है और ये जिग जैग मूवमेंट्स के थ्रू ही स्टमक में आता है और फिर स्टमक में स्टोर रहता है। दिस जिग जैग मूवमेंट्स ऑफ फूड इज नोन एज पेरिस्टेलिसिस। पेरिस्टेलिसिस इज द मूवमेंट्स ऑफ फूड, जिग जैग मूवमेंट्स ऑफ फूड इन द फूड पाइप और ईसोफेगस, दिस शुड बी नोट डाउन। सो
अप टू क्वेश्चन नंबर 9 आई हैव रिवाइज द एमसीक्यू दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू अप टू 1 to 9 आई हैव रिवाइज इन दिस वीडियो लेक्चर एंड इन नेक्स्ट वीडियो लेक्चर यू विल लर्न द क्वेश्चन नंबर 10 ऑनवर्ड. थैंक यू.